स्टोरी टाइम एक खूबसूरत सुबह थी जब फजर की अजान की आवाज़ गांव के हर कोने में गूंज रही थी आसमान पर हल्की सी रोशनी फैल रुखी थी और हुआ में ठंडक थी एक छोटी सी बच्ची जहरा अपने घर के बाग में खड़ी थी इसके चेहरे पर खुशी और सुकून की झलक थी बाग में रंग बिरंगे फूल खिले हुए थे और दरख्तों की शाखों पर हर तरफ बृंदे चहचहा रहे थे जहरा के साथ एक छोटा सा परिंदा भी था जो एक खूबसूरत तोता था इसका रंग सब्सो नीला था और आंखें चमक रही थीं तोता जहरा के क़रीब अकर चहचहा रहा था गोया वो भी फ़जर की अज़ान सुन रहा हो जहरा ने मुस्कुरा कर तोते को अपने हाथों में अलिफाटे आलिफ सुबहान अल्लाह इसने कहा कितनी खूबसूरत सुबह है तोते तुम भी फ़जर के वक्त को पसंद करते हो तोता अपने प्रों को झपकाते हुए जैसे जवाब देने की कोशिश कर रहा था जहरा ने इसका बोसा लिया और कहा आज हम दोनों एक साथ इबादत करेंगे तुम देखना फजर के वक्त का सुकून इस छोटे से परिंदे की मुस्कुराहट और जहरा की मसूमियत में एक ख़ास जादू था उनकी कुर्बत और ये खूबसूरत लम्हा हमेशा के लिए उनके दिलों में महफूज हो गया